नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णा सिंह और आप देख रहे हैं DI न्यूज। आज फिर पटना में हुई बारिश ने नगर निगम की पोल खोल दी है। पटना के तमाम सड़कों पर जल जमाव की स्थिति पैदा हो गई है। आपको बता दें कि कल रात से ही पटना में बारिश हो रही है, जिसकी वजह से पटना में सड़कों पर पानी भर चुका है और लोगों को आने जाने में तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है। जहां हर वर्ष नगर निगम के द्वारा नाले सफाई को लेकर करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं, लेकिन कोई ऐसा साल पटना में नहीं गुजरा जब सड़कों पर पानी नहीं लगा हो। आखिर ये करोड़ों रुपए खर्च किस चीज पर होते हैं पता नहीं, क्योंकि गंगा का पानी बिल्कुल घट चुका है, फिर भी नाले से पानी क्यों नहीं निकल रहा, सोचने वाली बात है।